5, 4, 3, 2, and 1. Building of the temple, building of the temple of the Lord. Building up the temple, building up the temple, building up the temple of the Lord. Building up the temple, building up the temple, building up the temple of the Lord. Telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. Telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. Telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus every day. Hello, I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus, I want to talk to Jesus every day. Hello. Hello. आप सब लोग कैसे हो? गुड मॉर्निंग एवरीवन. आज हमें ज्वाइन करने के लिए मैं आप सभी को वेलकम करती हूँ एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस. एंड जैसे कि आप सभी को मालूम है कि आज फादर्स डे है, तो आई विश यू एवरी फादर्स जो जो हमें देख रही है, हैप्पी फादर्स डे. एंड बच्चे लोग, आप सभी लोग अपने फादर्स को विश करना आज, ठीक है? हैप्पी फादर्स डे बोलना, ओके? बिकॉज टुडे इज फादर्स डे. And this Father's Day is really very special. So let's together enjoy this Father's Day, okay? So आप सब लोग इसे शेयर करना, okay? मैं आपको 5 seconds दूंगी, okay? So right now start sharing this service, okay? Then I believe कि आप अभी तक शायद से आप सब लोगों ने शेयर कर लिया. And साथ ही साथ today is worship Sunday, okay? आज हम वर्शिप करने वाले, ओके? बट बिफोर दैट लेट्स टेलीफोन टू जीसस, ओके? एंड डू यू नो व्हाट डस इट मीन अबाउट टेलीफोन टू जीसस? टेलीफोन टू जीसस का मतलब है कि टॉकिंग टू जीसस, ओके? सो लेट्स स्टार्ट अवर सर्विस फर्स्ट विद टॉकिंग टू जीसस. एंड टॉकिंग टू जीसस मीन प्रेइंग टू गॉड, ओके? तो ठीक है, तो सभी लोग अपने हैंड्स ज्वाइन करना एंड अपने आई क्लोज एंड मेरे पीछे पीछे बोलना, ओके? थैंक यू फादर फॉर दिस beautiful day. I thank you. I thank you, Jesus. I blessed my parents, my father, my mother, and my friends and my family. I thank you for everything. Thank you, Jesus. Have your way in me. I surrender everything to your hand. I thank you for this beautiful day. Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, we pray, Amen. तो मैं ये बिलीव करती हूँ कि आप सब लोग ने टेलीफोन टू जीजस किया, ओके? दीदी के साथ. सो जैसे कि दीदी ने आपको बता दी कि टुडे इज वर्शिप संडे, राइट? तो लेट्स स्टार्ट दिस सर्विस विद वर्शिप. सुने उनसे किसे हजारों विचार तेरे बारे रात की कामोशी में सुना है प्यार की दीवी आवाज और तब कहे गुस्से तू है मुझसे और मैं अब तन्हा नहीं तू भला पिता है हाँ तू ही है हाँ तू ही है सिर्फ तू ही तरीके में हर तरीके में कामिल है तू
अभी आप जीसस को थैंक यू बोलो कि आप इतना अच्छा पापा है मेरा. जीसस आई थैंक यू दैट यू आर अ सो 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 गुड फादर. It's who you are, it's who you are, it's who you are, and I am loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good father. It's who you are, it's who you are, it's who you are. It's who I am, it's who I am. Let's sing once together, I've heard. I've heard a thousand stories of what they think you're like, what I've heard, the tender whispers of loving, the dead. It's who you are, it's who you are, it's who you are, and I am loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good father. It's who you are, it's who you are, it's who you are. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. Do all. You are perfect. It's who you are, it's who you are, and I am loved by you. It's who I am, it's who I am. You are good, good father. It's who you are, it's who you are, and I am loved by you. It's who I am, it's who I am. थैंक यू. एंड आज फादर्स डे, तो आप अपना पापा को थैंक यू बोलना मत भूलना और जीसस पापा को भी थैंक यू बोलना. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड चिल्ड्रंस, एंड हैप्पी फादर्स डे टू ऑल द फादर्स आउट देयर. सबको हैप्पी फादर्स डे. सो आज हम करने वाले हैं क्राफ्ट्स, और इस क्राफ्ट्स में हम बनाएंगे कुछ कार्ड्स अपने पापा के लिए. ठीक है, हम अपने पापा के लिए कुछ कार्ड्स बनाने वाले हैं. सो डू नो व्हाट बाइबल क्या कहता है. हे इट सेज ना, बाइबल में ऐसे कहते हैं. आप लोगों को याद है जॉन 3:16? किस किस को याद है? मैन, आमीन, थैंक यू सो मच कि आप सब लोगों को याद है. सो जॉन 3:16 में क्या कहता था? For God so loved the world that he
gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Hallelujah. ये से हमने पढ़ा था ना. So इस Father's Day में हम आपको ये कहेगा ना, that more than anyone ना, हम लोग का पापा से ज़्यादा, हम लोग का जो फिजिकल पापा होते हैं ना, उससे ज़्यादा हम लोग को कौन ज़्यादा प्यार करता है? God, our Jesus, हम लोग को बहुत प्यार करता है. हम लोग कैसे पता? Yes, for he says in John 3:16 कि उसने दुनिया को इतना प्यार किया कि उसने जिसको इतना प्यार करता था ना, अपना लौता बेटा को हम लोग के लिए कुर्बान कर दिया. क्यों? Because he loved us. ठीक है. So अभी अच्छा अपना पापा को बताओ, दैट पापा के पास जाओ, पापा को सबसे पहले बोलो, पापा जीसस लव्स यू. ओके, चलो सब लोग अपना पापा को बोलो, सब लोग अपना पापा को बोलो, जीसस लव्स यू. Amen, amen. आपका पापा को जीसस प्यार करते हैं. क्यों? क्योंकि जॉन 3:16 में कहा है, राइट, फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड. नहीं, फॉर गॉड, जॉन 3:16 में ऐसा नहीं लिखा है सिर्फ मम्मी को प्यार करते हैं, सिर्फ अच्छा बच्चा को प्यार करते हैं, जो बदमाश करते उसको प्यार नहीं करते. जॉन 3:16 में ऐसा लिखा है क्या? नो, राइट. जॉन 3:16 में कहा है कि सबको प्यार किया, फॉर वर्ल्ड को, पूरा दुनिया को प्यार किया. ये मैटर नहीं करते आप कितना खराब है, क्या करता है, बदमाशी करता है, मम्मी पापा का बात नहीं सुनते, बस उसे जीसस लव्स यू. ओके, और आज आप लोग को ये समझना है. और अपना मम्मी पापा को तो बता, फादर्स डे में सबसे पहले बड़ा गिफ्ट आपका पापा के लिए यही होगा कि पापा को बता दो पापा आपको जीसस बहुत प्यार करते हैं. ठीक है. सो आज हम लोग क्राफ्ट्स बनाएगा अपना पापा के लिए, कार्ड्स. ओके, सो उसके लिए हम लोग को जो जो चाहिए हम आपको पहले बताएगा. हम लोग को सबसे पहले चाहिए 2 A4 साइज पेपर्स, यस, एंड पेन और पेंसिल और सीजर and some colors, yes, some colors, and one glue, yes. So ये सब चीज़ हम लोग आज बनाने वाला है पापा लोग के लिए कार्ड्स. और अभी ध्यान से देखना, ओके, दीदी ये इसको कैसे बनाने वाला है आप लोग को इसको ध्यान से देखना है. ठीक है. सो सबसे पहले एक पेपर ले लो एंड देन इसको हमें स्क्वायर बनाना है. अच्छे से देखना, ओके. नाउ आपको इसको काट देने, जो एक्स्ट्रा पेपर बच गया है बस आपको कट कर देने उसको सीजर से. अभी आप देख सकते हो कि ये अभी पूरा स्क्वायर है. सो अभी हम लोग इसको क्या करेंगे कि हर एंगल से इसका हम लोग फोल्ड कर देंगे. ओके, हर एंगल से फोल्ड कर देगा. तो इस तरह से फोल्ड कर देना एंड फिर इस तरफ से, तरह से नाउ इस तरह से फोल्ड करते रहो. ये सेम लाइन में होना है. ओके, एक बात का ध्यान रखना कि ये जो लाइन थी ये सेम तो होना है, सेम ही होना है. ओके, नाउ अभी आप देख सकते हो, राइट, यहाँ पर जो लाइंस आया है, देखो इस तरह का जो लाइंस लुक आया है आप लोग देख पा रहे हैं ना? यस, दिस लाइंस, ये जो लाइंस हैं, यस, वेरी गुड. सो इस लाइन के बाद हमें क्या करना है, इसको बहुत केयरफुली देखना, ठीक है, कि इसे कैसे करते हैं, बहुत केयरफुली देखना. सो नाउ साइड, फिर ये वाला जो साइड है इसको अंदर की तरफ पुश कर देना इस तरह से, देखो, फिर ये इस तरह का बन जाएगा. देखा, इस तरह का बन गया ना. अभी सेम चीज़ यहाँ पर भी रिपीट होगा. ये जो लंबा सा लाइन आपको दिखाई दे रहा है ना, लंबा सा लाइन, इसको अंदर पुश कर देना है, ठीक है, और आपको ये जो बाहर, ये दोनों को इस तरह से ला देना है, इस तरह से हो जाना है. ओके, सो नाउ क्या करेंगे हम, ये जो बीच में आपको लाइन दिखाई दे रहा है ना, उस लाइन से हमें करना है फोल्ड इस तरीका से, ठीक है, इस तरीका से फोल्ड करना है. एंड देन सी, एक सैंडविच की तरह लग रहा है ना ये, यस, आपको बिल्कुल इस तरह का से बनाना है. एंड नाउ हम करेंगे सीजर से इसका कट. ओके, बहुत सिंपल सा आपको एक कट देना है, इस तरीका होगा, होगा ना. तो यहाँ से हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक पेंसिल लेंगे. ओके, पेंसिल से
हम मार्क कर देंगे कि हमें कहाँ पर कट करना है। ध्यान से देखना, मैंने यहाँ पर पेंसिल से मार्क कर चुकी हूँ। सो अब मैं इसे करूँगी कट। जो मार्क्स आपने बनाए थे ना, उसी पर आपको कट करना है। अभी ये बन गया है कुछ इस तरीका से, पानी का बूंद की तरह लग रहा है ना ये। यस, सो अभी हम इसे देखते हैं खोल के। देखो अभी खोलने से ये कैसा दिखेगा। देखो ये, देखो देखा है। यस किस तरह का लग रहा है। दिस इज लाइक ए फ्लावर राइट, एक फूल की तरह लग रहा है ना। सो अब हम करेंगे अपना नेक्स्ट काम। तो ये जो दिल सेप था, अभी हम लेंगे दूसरा पेपर और उस पे रखेंगे हम इसे कुछ इस तरीका से। लास्ट पॉइंट में हमें रखना है। ओके, इसके हम ये लास्ट पॉइंट में रखेंगे और फिर से हम इसे पेंसिल से मार्क कर देंगे। अब जो यहाँ पर मैंने मार्किंग बनाया है मार्क, इस मार्क को मैं करूँगी कट सीजर से। आप सब देख सकते हैं कि ये अब पूरा दिल बन चुका है। ओके, सो अब हम इसके नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे। जो करना है हमें, क्या करना है, इसे हम कर देंगे। इस दिल को हम अभी काटेंगे पीक से। ज़्यादा काट नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा कट करेंगे बस, बिल्कुल इस तरह से। एंड देन अब जो काट किया था हमने, जिसे कट करने वाले हिस्से को अभी हम करेंगे फोल्ड कुछ इस तरीका से। देखो कुछ इस तरह से ये बन चुका है, देख पा रहे हो ना। यस, अब हम करेंगे नेक्स्ट पार्ट में चलते हैं। जो हमारे पास एक्स्ट्रा पेपर बचा था, अभी हम उस पेपर पे ड्राइंग करें। ओके, जो आप लोग का मनपसंद ड्राइंग्स होते हैं, जो इस तरह का भी ड्राइंग्स आप लोग को बनाना है, आप लोग इसे कर सकते हैं। जैसे कि मुझे पसंद है कुछ दिल, स्टार्स एंड बलून्स, हमको ये सब पसंद है तो, और फ्लावर्स, हम ये सब बना रहे हैं। आप लोग को जो पसंद है आप लोग वो बना सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो ये देखो, मैं ये बना चुकी हूँ। मैंने कुछ फ्लावर्स बनाए हैं, कुछ आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर क्या क्या बनाया है। और ये जो मैंने ये सबको बना के और कलर भी कर दिया है, ठीक है। तो आप भी इस तरह के पेपर में कुछ भी बनाओ और उसे कलर कर देना। फिर हम क्या करेंगे, उसे सीजर से कट कर देंगे। ओके, देखा आप लोगों को भी ऐसे ही बहुत स्मॉल स्मॉल्स बनाने हैं। ओके, ठीक है, इस तरीके के स्मॉल स्मॉल मेरा ये बन चुका है। ओके, सो आप ये देख सकते हो कि अब मैंने सारे पेपर्स को जो मैंने ड्राइंग किया था उसका मैंने कट चुकी हूँ। यू कैन सी इट। यस, नाउ लेट्स गो टू नेक्स्ट पार्ट। अब हमारा नेक्स्ट पार्ट में जो हमने ये पहले बनाया था, अब उस पर हम करेंगे कलर। आप लोगों को जो कलर पसंद है उससे कलर कर देना। मैं पिंक से कलर कर लूँ। सो नाउ यू कैन सी कि मैंने इसे पूरा कलर कर चुकी हूँ। ये देखो, यस, आपको भी इस तरह से कलर करना है। अभी लास्ट पार्ट, इस दिल का लास्ट पार्ट है। जो हमने पेन लिया था ना, आप मार्कर भी यूज़ कर सकते हो ब्लैक कलर का, उससे हम इसे आउटलाइन करेंगे। ओके, ध्यान से, पर इसे पूरी तरीके से करेंगे, आधा आधा हम इसे आउटलाइन करते जाएंगे। यस, क्या आप लोग को ये आउटलाइन दिखाई दे रहा है। यस, इस तरह का आउटलाइन हमें हर कोने में लगाना है इसका। ओके, तो इस तरह का आउटलाइंस लगाते रहो। सो मैंने पूरा आउटलाइन कर चुका है, अभी हमें क्या करना है, अब हम करेंगे इस ग्लू का इस्तेमाल। एंड अभी ये जो हमने पहले दिल बनाया था ना, ये वाला फ्लावर वाला, इस पर हम क्या करेंगे, इस पर हम इसे चिपका देंगे। सो अब इस पर हम ग्लू लगाएंगे।
इस पर ग्लू लग चुका है. नाउ वी हैव क्या करना है, बहुत आसान है, बस हमें इसे पेस्ट कर देना है यहाँ पे. सी कुछ इस तरह से बन गया. अबे हमें इसका लास्ट डेकोरेट करना है और वो है उसका बो टाई जो गला में लगाता है ना पापा लोग. यस, उसका हम लगाएंगे. सो क्या आप ये छोटा सा पीस ऑफ पेपर को देख सकते हो, यहाँ पर मैंने पहले ही बो टाई बना के रख चुका था और मैंने उसे कलर भी कर दिया और मैंने कार्ड भी लिया था. सो अब हम इसे करेंगे इसके नेक पर पेस्ट. देखो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है ना प्यारा. यस, नाउ अब हम करेंगे के अंदर का डेकोरेशन. उसके लिए आपको पहले की तरह एक दिल ले लेना है. मैंने सिखाया था ना किस तरह से दिल बनाना है. उस तरीके से एक दिल लेने के बाद हमें क्या करना है, उस पर हम कुछ कुछ लिखेंगे, अपने पारे लिखेंगे. ओके, एंड जो आप लिखने वाले उसमें मत लिखना मत भूलना दैट जीसस लव्स यू पापा. ठीक है, लिखो अपना पापा को. ओके, सो लेट्स गेट राइट. सो आप ये देख सकते हो मैंने बना लिया, और आपको ये जो मैंने लिखा है ना वो आप अपना चॉइस से लिख सकते हो, किस तरह का कलर लिखना है और क्या लिखना है वो आपका चॉइस है. ओके, थैंक यू जीसस फॉर माय फादर, आप इस तरह की बातें भी लिख सकते हो. ठीक है, और अब हम इसे क्या करेंगे, जो हमारा ये दिल था उस पर हम करेंगे इसे पेस्ट. तो फिर से ग्लू लेते हैं. कुछ इस तरह से. ओके, अब हम इसके आउटर जो पार्ट है उसको भी हम डेकोरेट करेंगे. जो हमने पीसेस काटे थे ना, यू रिमेम्बर, जो हमने छोटा छोटा पीसेस काटे थे, यस, उसको अब हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे. सो ये देखो, मैंने कुछ इस तरह से छोटे छोटे मैंने जो पेपर्स काटे थे उसको मैंने यहाँ पर चिपका दिया. एंड नाउ मुझे यहाँ पर कुछ मिसिंग लग रहा है. थैंक यू, हमने पापा को थैंक यू बोला, बट वी फॉरगेट हियर टू राइट जीसस लव्स यू पापा. सो लेट्स राइट. सो आई हैव टेकन द पेन, हमने पेन को लिया और यहाँ पर जो स्पेस बचा है ना, जहाँ पर आपने कुछ नहीं चिपकाया वहाँ पर आप लिख सकते हो. सी यहाँ पर मैंने लिख दिया है जीसस लव्स यू पापा. ओके, सो आप सबको मेंशन मत करना मत भूलना. ठीक है, दैट जीसस लव्स यू पापा. एंड सो हियर इट इज डन. और यहाँ पर हो चुका है हमारा जो क्राफ्ट था, जो कार्ड हमने पापा के लिए बनाना था, वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है. आप सबको इसे बना के आज अपने पापा को गिफ्ट प्रेजेंट करना है. ठीक है, ओके, सो यस. एंड देखो इसका एंड कैसे होता है, ये देखो. एंड जानते हो क्या, मेरे पास और मैंने बहुत सारा ऐसे वाला बनाया था, और भी मैंने ऐसे वाला बहुत सारा बनाया जब मेरे पास फ्री समय था. मेरे दोस्तों के साथ मिलके मैंने बहुत सारा बनाया अपने पापा लोग के लिए. सी आप भी इस तरह के बना सकते हो अपने पापा के लिए, इस तरीका से आप बना सकते हो अपने पापा के लिए. आप बना सकते हैं इस तरीके से, आप कुछ भी डिज़ाइंस अपने अंदर में, जिस तरह के भी डिज़ाइंस आपको पसंद है उस तरह के डिज़ाइन आप अपने पापा को आज प्रेजेंट कर सकते हो फादर्स डे पर. ओके, सो यहाँ पर ही ख़त्म होता है हमारा क्राफ्ट, और हम विश्वास करता है कि आप सब ज़रूर इसको बनाएगा और अपना पापा को ज़रूर प्रेजेंट करेगा. ठीक है, सो वंस अगेन हैप्पी फादर्स डे, एंड डू नॉट फॉरगेट टू से जीसस लव्स यू पापा. ठीक है, मत भूलना ठीक है बोलने के लिए. सो Bye. Meet you next Sunday. तो ज्वाइन करने के लिए शुक्रिया, और हम नेक्स्ट वीक मिलेंगे. तो आज आपने इंजॉय किया हम लोगों के साथ फादर्स डे, और आप अपने पापा को कुछ कुछ एक्साइटिंग थिंग्स भी कर सकते, अपने पापा के लिए ग्रीटिंग्स बना सकते हैं आप, या फिर केक बेक कर सकते हैं आप, या फिर पापा को जाकर हग करके बोलो कि पापा यू आर सो गुड, आप मेरे लिए इतना अच्छा अच्छा किया, आप मुझे पढ़ाता है ये किया. फिर अपने रूम में जाओ, फिर जीसस पापा को भी प्रे करके बोलो, टेलीफोन टू जीसस, गॉड को टेलीफोन करो और जीसस को बोलो कि जीसस सब कुछ के लिए थैंक यू, और मेरे अच्छा पापा होने के लिए थैंक यू, ऐसा बोलो. ठीक है.
तो फिर आज के लिए हम यहाँ ही रखते हैं, फिर हम नेक्स्ट वीक मिलेंगे। तो बाय बाय कहने का समय आ गया। बाय।